कुछ लोगों को बार बार छींकें आने लगती हैं। ये एलर्जी से भी हो सकता है, सर्दी जुकाम की वजह से हो सकता है, प्रदूषण से हो सकता है। तो इसके लिए आप क्या कीजिए कि आप एक तो पुदीने की पत्तियों को पानी में उबाल लें, उसकी भाप लें। हींग को थोड़ी सी हींग लेकर उसकी स्मेल अपनी उसको सूंघें, इससे आपको आराम मिलेगा। गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और चौथाई चम्मच दालचीनी लें, उसको आप पिएं, इससे भी आपको आराम मिलेगा।